हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम वॉरियर अड्डा पे। और मैं हाजिर हूँ फिर आज एक नई वीडियो के साथ। तो बच्चों, आपके लिए मैं एक वीडियो लेके आ चुका हूँ। गुरु जम्बेश्वर यूनिवर्सिटी के कलरक के टाइपिंग टेस्ट के एडमिट कार्ड आउट हो चुके हैं। तो आपके लिए बहुत ही शानदार खुशखबरी है। गुरु जम्बेश्वर यूनिवर्सिटी हिसार, उसके कलरक के टाइपिंग टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड आउट हो चुके हैं। तो जिन कैंडिडेट्स ने टाइपिंग टेस्ट है वो अपना एडमिट कार्ड चेक कर सकते हैं। अब हम चलते हैं सीधे ऑफिशियल साइट के ऊपर। अब मैं साइट के ऊपर आ चुका हूँ। अभी आपको दिख रहा होगा, ये एक साइट है फॉर्म नोटिस। तो इसमें दिख रहा होगा JGU हिसार कलरक टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड जारी। तो हम जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करते हैं, देखिए अब हमने क्लिक कर दिया। अभी नेक्स्ट पेज ओपन हो रहा है धीरे धीरे। तो ये आ गया है, ठीक है। JGU हिसार नॉन टीचिंग पोस्ट 60 पोस्ट थी जिसमें, ठीक है, जिसमें कलरक के एडमिट कार्ड क्या हो चुके हैं, जारी हो चुके हैं। और ये कब अप्लाई हुए थे? तो ये 2019 में अप्लाई हुए थे, ठीक है। और जिनका अभी क्या है कि कलरक के टाइपिंग टेस्ट के एडमिट कार्ड आ चुके हैं। ये है कलरक की वैकेंसी। तो इसके एडमिट कार्ड क्या हो चुके हैं, जारी हो चुके हैं। तो जिन कैंडिडेट ने ये एग्ज़ाम दिया था वो अपना एडमिट कार्ड चेक कर सकते हैं। तो अब हम देखते हैं एडमिट कार्ड के लिए। जैसे ही ये देखो आपको दिख रहा है कलरक टाइपिंग टेस्ट टाइपिंग एडमिट कार्ड। तो अब हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं। तो इस पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज ओपन होगा। ये देखिए ऑफिशियल साइट JGOonline.ac.in JGO ऑनलाइन एप्लीकेशन। तो इसमें जैसे नीचे चलेंगे तो इसमें क्या मांग रहा है, एक तो लॉगिन आईडी मांग रहा है और पासवर्ड मांग रहा है। जैसे ही आप लॉगिन आईडी और पासवर्ड इंटर करते हैं तो आपको अपना एडमिट कार्ड शो हो जाएगा। तो आज आपके लिए बस इतनी ही जानकारी आपके साथ शेयर करनी थी। कैसी लगी आपको हमारी वीडियो, कृपया हमें कमेंट करके बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी ही निरंतर वीडियो के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।